हेलो गाइस, वेलकम बैक टू चैनल। सो कैसे हो तुम सब? आए हो यहाँ पे बढ़िया हो गए। सो आज हम लोग करने आए रनिंग, और ये इस मंथ का आज बहुत दिनों के बाद आज ये शूट हो रहा है। क्योंकि इससे पहले वाले मंथ में हमने काफ़ी ज़्यादा रनिंग की थी, अभी पूरे बारिश में हमने पूरा सीजन किया था। लेकिन जो लास्ट के जो डेज थे अभी लास्ट मंथ के, उसमें पता नहीं मैं कैसे बीमार हो गया। मतलब मेरे को बहुत खतरनाक वाला फीवर हो गया था, क्योंकि पता नहीं शायद बारिश से ज़्यादा भीग गया। तो उस मंथ हमने खतरनाक रनिंग की थी, बट इस मंथ हम लोग नहीं कर पाए क्योंकि फीवर हो गया था, और फीवर को सही करने में ही पूरा मंथ निकल गया। सो अभी आज हम लोग करने वाले रनिंग,